अच्छा, मेरी कोशिश ये होती है कि फ्रिज में ऑल द टाइम इंग्रेडिएंट्स अवेलेबल हों, ताकि जब भी भूख लग रही हो या मिडनाइट क्रेविंग क्रेविंग हो तो बंदा फ़ौरन किचन में जाए और बना ले चीज़ें। यहाँ पे जो आप ग्रीन बाउल में देख रहे हैं, ये बेसिकली राइस मैंने कवर करके रखे हुए थे। एक दिन पहले मैंने ये बॉयल करके बनाए थे, तो यहाँ पे थोड़े से बच गए थे मेरे पास। मैंने कहा चलें इसको भी यूटिलाइज़ कर लिया जाए, और चिकन मंचूरियन विद एग फ्राइड राइस की जो रेसिपी है वो भी आपके साथ शेयर हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल हल्का सा, ज़्यादा आपने ऑयल नहीं डालना, बिल्कुल थोड़ा सा यहाँ पे मैंने ऑयल लिया है। अदरक लहसुन का पेस्ट डाला मैंने, साथ ही जो चिकन ब्रेस्ट है उसको मैंने क्यूब्स में काट के इसमें डाल दिया। साथ इसमें जाएगा सिरका, रेड चिली सॉस, सोया सॉस, और आपने डाल के मिक्स कर लेना है। साथ ही कुटी हुई लाल मिर्च डालनी है अपनी स्पाइस लेवल के अकॉर्डिंग, जितना आपको स्पाइसी पसंद है। साथ इसमें आप डालेंगे नमक, काली मिर्च का पाउडर, चाट मसाला और रेड चिली पाउडर। यहाँ पे मैंने क्वांटिटी मेंशन नहीं की, क्योंकि आप जितनी बना रहे हैं उसके अकॉर्डिंग जो आपको सही लगे आप डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने क्यूब्स में शिमला मिर्च और प्याज काट लिया था। मुझे ये ज़्यादा क्रंची पसंद है, इसलिए मैंने एक्स्ट्रा इनको पकाया नहीं। साथ पानी डालने अपने अकॉर्डिंग, और चिली गार्लिक सॉस आपने ऐड कर देनी है। थोड़ा सा रेड फूड कलर जाएगा, और देखिए कितना अच्छा सा कलर आ गया इसका रेड फूड कलर डालने की वजह से। और इसके बाद हल्का हल्का आपने कॉर्नफ्लोर और पानी जो है वो मिक्स करके इसमें आपने हल्का हल्का डालते जाना, और उतना डालना है जितनी आपको थिकनेस चाहिए। मुझे एक्स्ट्रा थिक या एक्स्ट्रा रनी नहीं, मैंने मीडियम सा ही इसकी कंसिस्टेंसी रखी है, ताकि जो है चावलों के साथ लगा के खाया भी जाए। अच्छा, चिकन मैंने ऑलरेडी चिकन मंचूरियन में डाल दिया था, तो जब मैंने एग फ्राइड राइस बनाने लगी तो मैंने इसमें चिकन नहीं डाला। डायरेक्ट ही मैंने इसको अदरक लहसुन के पेस्ट को ऑयल में थोड़ा सा सौते करके मैंने अपनी जो गाजरें हैं वो डाल दी। देन सिरका, सोया सॉस, चिली सॉस, नमक, काली मिर्च, ये सारी चीज़ें डाल देनी है। अच्छा, मैंने बाकी वेजिटेबल्स इसलिए नहीं डाली क्योंकि गाजर थोड़ा सा ना हार्ड होती है, तो मैं थोड़ा सा ना उसको पका के पहले सॉफ्ट कर लेती हूँ, और एट द एंड ना मैं ये सारी वेजिटेबल्स डालती हूँ, ताकि इनका कलर भी एक्स्ट्रा फेड ना हो और फ्रेश कलर रहे, और थोड़ी सी क्रंची मुझे पसंद है तो क्रंच भी आ जाए। जब ये सारी चीज़ें हमारे पास मैंने डाल दी, तो मैंने एंड पे इसमें डाल दिया जो मेरे चावल बॉईल हुए हुए थे वो, और इनको मिक्स कर दिया। और एंड पे मैंने जो अंडा है उसको फेंट के सिंपल फ्राई कर लिया, कुछ भी उसमें नमक मिर्च नहीं डाला, बस सिंपली मैंने इसको अंदर डाल के मिक्स कर दिया। और आप मज़े से इसकी प्लेटिंग कर सकते हैं। चाहे तो आप बिल्कुल साइड पे चावल रख के आगे चिकन मंचूरियन है वो डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने बाउल में जो है इसकी शेप दे के एग फ्राइड राइस को रख दिया, साथ ही चिकन मंचूरियन डाल दिया। और यकीन माने मैंने बहुत ही सिंपल और ईजी तरीके से बनाया है, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं डाला। देखिए, हर एक खाना बनाने की अपनी अपनी रेसिपी, अपना अपना स्टाइल होता है, तो जो जिस तरह से खुश है या जिसको जिस तरह इजी लगे, मुझे ये लगता है कि उसको वैसे करना चाहिए। मैं जिस तरह से बहुत इजी रहते हुए बहुत कन्वीनियंट रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करी हूँ, ये मेरा अपना स्टाइल है। आप चाहे तो आप क्या पता मेरे से ज़्यादा अच्छा है इसमें रेसिपीज़ और मसाले वगैरह ऐड करके बनाते हों, बट ये मेरा अपना स्टाइल है। मैंने कहा चलो आपके साथ भी शेयर कर लेती हूँ। टेस्ट वाकई इसका बहुत मज़े का था।